है व्यूअर्स, आज मैं फिर से आपके लिए लेके आया हुआ और एक नया टॉपिक के बारे में। तो चलिए वीडियो भाई शुरू करते हैं। जो मेरे चैनल पे भाई नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करते जाना और लाइक करते जाना। भाई साहब, आज का टॉपिक होने वाला है पल्सर 220 का चेन का साउंड निकल रहा है, चेन में नॉइज़ कर रहा है। तो कभी कभी क्या होता है कि भाई चेन का नॉइज़ हम लोग का चेन लॉक के वजह से भी होता है और आपका स्पॉकेट ख़त्म होने के बावजूद भी चेन साउंड मारता है, क्योंकि चेन अप डाउन हो जाता है। लेकिन हम लोग का ये गाड़ी का केस सेम ऐसा ही है, चेन कटा कटा करके साउंड मार रहा है, लेकिन कभी साउंड मारता है कभी साउंड नहीं मारता है। इस साउंड के बारे में आज हम लोग बात करेंगे भाई। तो चलिए भाई, पहले टायर को पूरा खोल रहे हैं हम लोग। टायर को खोलने के बाद चेक करते हैं भाई क्या टायर का बियरिंग गया हुआ है, नहीं तो स्पॉकेट का बियरिंग। यहाँ पे होता है टोटल 3 बियरिंग। तो उसमें हम लोग खोलने के बाद देखते हैं भाई स्पॉकेट का बियरिंग की हालत पूरा ख़राब है। तो चलिए भाई स्पॉकेट बियरिंग को पूरा एक बार आउट करके देखते हैं भाई कितना तक गया हुआ है। तो भाई स्पॉकेट बियरिंग को कैसे रिप्लेस करते हैं भाई, इस वीडियो में हम लोग ये दिखाने का कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे भाई, स्पॉकेट का बियरिंग के ऊपर में एक रबर होगा और रबर को आप खोल दीजिएगा। खोलने के बाद आप उसका अपोजिट साइड से उसको ठोक के उसको निकालने का प्रोसेस है। तो अभी आप देख सकते हैं भाई, जूम इन करके मैं दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ भाई स्पॉकेट बियरिंग कितना तक हिल रहा है। तो चलिए हम लोग इसको अभी खोलते हैं। तो जब हम लोगों ने इसको खोलने का ट्राई किया, 1-2 बार प्रेशर देके मारा, उसके बाद आप देख सकते हैं भाई बियरिंग का पूरा टूट के बाहर ही आ गया। तो स्पॉकेट बियरिंग मिस थोड़ा सा लगा हुआ था, थोड़ा सा प्रेशर देके उसको खोलने का कोशिश किया हम लोगों ने, लेकिन पूरा टूट के बाहर में आ गया। तो ऐसा टूटने के बाद में एक रिस्क का काम हो जाता है, क्योंकि हाफ्स में हल्का सा उसका बियरिंग का जो ऊपर का जो लेयर होता है, जैसे कि जो लोहा का टुकड़ा होता है ऊपर वाला, तो स्पॉकेट का अंदर में फंसा हुआ रहता है। तो उसको मारने का टाइम में भाई ध्यान से मारना चाहिए, नहीं तो भाई हाफ्स का जो साइड होता है वो एकदम पतला होता है और टूट जाता है। तो आप देख सकते हैं भाई कितना तक गया हुआ है बियरिंग है। कस्टमर ने बोला मेरे को बहुत दिन से साउंड कर रहा है, लेकिन अभी तक उसने चेंज नहीं किया था। तो चेंज नहीं करने की वजह से भाई देखिए पूरा बियरिंग टूटा हुआ है, और ज़्यादा दिन नहीं है, और 1 हफ्ता चलाने से भाई वो बियरिंग पूरा एकदम टूट के बाहर आ जाता है। बाहर आने से आपको बहुत नुकसान हो जाता है, और जाके चेसिस पे मारता है। स्पॉकेट का बोल्ट जो होता है वो जाके चेसिस पे मार के उसके बाद पूरी चेसिस का हालत ख़राब कर देता है। चलिए स्पॉकेट बियरिंग का भी मैं नया फिटिंग कर रहा हूँ। तो स्पॉकेट बियरिंग का नया का साइज़ होता है भाई 6005 6005 बियरिंग का साइज़ का नंबर होता है। तो चलिए उसको हल्का हल्का चारों तरफ थोड़ा ठोक के उसको अंदर की तरफ पुश कर रहा हूँ भाई। जब आपका बियरिंग पूरा एकदम एग्जैक्ट उसका जगह पे चला जाएगा, उस टाइम में आपको मीन्स हथौड़ा मारने के टाइम में अलग फील आएगा, टक ठंग करके साउंड करेगा, मीन्स उसका अंदर में पूरा चला गया उसका। तो उसके बाद नेक्स्ट में हम लोग उसका अंदर में एक बुशिंग होता है। ये बुशिंग आप ध्यान से फिटिंग कीजिएगा, अगर ये बुशिंग आपका नहीं होगा तो भाई स्पॉकेट बियरिंग जल्दी ख़राब हो जाता है। बहुत सारा केस में हम लोग को ये देखने को मिलता है भाई अंदर का बुशिंग रहता नहीं है। जब कभी भी आप टायर बना रहे हो भाई, टायर बनाने के टाइम में आप ध्यान दीजिएगा। कभी कभी हम लोग टायर अगर पंक्चर हो गया, हम लोग टायर रिप्लेस के अगर बनाने जाते हैं तो भाई कोई केस में ऐसा होता है कि टायर वाला मिस्त्री आपका ये अंदर का बुशिंग फिटिंग करने के टाइम में ध्यान नहीं देता, वो खोल के बाहर में ही रह जाता है, वो फिटिंग करके दे देता है। तो उस केस में आप लोग का भाई ये होता है कि भाई स्पॉकेट ये बुशिंग अगर नहीं होगा तो स्पॉकेट बियरिंग का लास्टिंग नहीं होता है, तो आपको जल्दी बियरिंग ख़राब होगा, और ये बुशिंग ऐसे भी मिलना बहुत मुश्किल होता है। तो ध्यान पे रखिएगा। और अभी हम लोगों ने अभी लगा दिया, पूरा फिटिंग प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अभी एक्सेल को पूरा ठोक के एक्सेल को ठोकने का टाइम में ध्यान रखिएगा, पहले स्पॉकेट और टायर को मिला के उठाइएगा। उसके बाद डिस्क ब्रेक का साइड में हम लोग का बुशिंग 2-2 होता है, तो बुशिंग ध्यान से पहले ही एक्सेल पूरा यहाँ तक मार के पूरा हाफ तक मार के पूरा निकाल दीजिएगा। उसके बाद बुशिंग 2-2 फिटिंग करके उसके बाद पूरा डाल दीजिएगा। तो भाई मैं जो 2 बुशिंग का बात कर रहा था भाई, ये दोनों बुशिंग है भाई, ये दोनों बुशिंग को एक एक करके डालना पड़ता है। टायर फिटिंग होने के बाद भाई ब्रेक को थोड़ा अप डाउन कीजिएगा, तभी जाकर वो ब्रेक पूरा पकड़ के रखने के लिए पूरा एकदम एलिमेंट पूरा मिला उला के उसको फिटिंग करके देते हैं। आशा करता हूँ भाई आपको वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा भाई, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और आपको एक लाइक मेरे को मोटिवेट करता है भाई दूसरा वीडियो बनाने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। मिलते भाई कोई दूसरा वीडियो पे आपके साथ मुलाकात होगा मेरा, और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा और वीडियो को लाइक करते जाइएगा।